अगर आपको कभी लगा है कि च्युइंग गम किसने बनाया है, तो आपको यह देखना चाहिए, क्योंकि जवाब आपको चौंका देगा। चलो समय में पीछे चलते हैं। च्युइंग गम का इतिहास बहुत पहले पुराने यूनानियों के साथ शुरू होता है, जो दांत साफ करने के लिए पेड़ का गोंद चबाते थे। लेकिन आज की मॉडर्न गम जैसी हम जानते हैं, वह 1800s में बनी थी, जब इन्वेंटर थॉमस एडम्स ने चाइकल, जो मेक्सिको से एक पेड़ का रस था, उसको पहली मास प्रोड्यूस्ड गम में बदल दिया। तब से फ्लेवर्स और फॉर्मूलाज बदल गए हैं, लेकिन गम के लिए हमारा प्यार वैसा ही है। अगर आपने कुछ नया सीखा है, तो ऐसे और क्विक फैक्ट्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।